हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त आरिफ। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ फिटनेस में आपका स्वागत। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कफ सिरप जूनियर सिरप के बारे में। ये कफ सिरप बच्चों को खांसी के लिए दवा है और ये कफ सिरप किस में काम आता है और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है और इसको हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं बच्चों को, तो इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बातें करके देंगे। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करिएगा और इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए और पूरा देखिए, तभी आपको सिरप के बारे में अच्छे से समझ में आएगा। दोस्तों, अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कफ सिरप के बारे में। ये कफ सिरप कॉन्सेप्ट कंपनी इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है और ये 60 ml का आता है और 60 ml का MRP 52 रुपीज़ है। और इसका कंपोजिशन हम देख लेते हैं। डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोक्लोरामाइड और फेनाइलफेनरिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफेनामाइन इसमें मिलाया गया है। और ये बच्चों के लिए खांसी की सिरप है। ये खांसी की बेहतरीन दवा है और ये जेनेरिक प्रोडक्ट है और यह दवा आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे इसको आसानी से मिल जाएंगे। ये हर जगह अवेलेबल है, आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे इसको ले सकते हैं। यह खांसी के इलाज के लिए बेहतरीन दवा है। ये बहुत ही अच्छा दवा है। ऑटो कफ खांसी के लिए है। ये बलगम वाली खांसी का स्पेशल दवा है। अगर बच्चों को जकड़न है और खांसी की शिकायत है, बलगम की शिकायत है, तो आप कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं हम इसके बारे में बता दे रहे हैं आपको। अगर 1 माह का बच्चा है तो आप सिरप 10 बूंद दिन में 3 बार दे सकते हैं। और 1 माह से 1 साल का बच्चा है तो आप 2.5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। 1 साल से 5 साल का बच्चा है तो 2.5 से 5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है इसके बारे में हम आपको बता दे रहे हैं। बच्चों को स्किन पे रेड कलर का चकत्ते हो जाना और स्किन पे इचिंग होना, इस तरीके से का साइड इफ़ेक्ट है। साइड इफ़ेक्ट इसका कुछ खास नहीं है। कफ सिरप बच्चों के खांसी की बेहतरीन दवा है। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों।